आइए हम अपने घर पड़े सामान से अपनी खांसी व कफ जैसी बीमारियों का 2 मिनट में इलाज कर सकते हैं, जिसके बारे में आइए जानें वो कैसे। आप अदरक हमारे घर पे प्राय मिल जाती है, शहद हमारे घर में रहता है, तो इन अदरक व शहद से हम 2 मिनट के अंदर अपनी खांसी व कफ दूर भगा सकते हैं। अदरक का अपन शहद के साथ रस निकाल के लेते हैं। जैसे अदरक को रस निकालने के लिए अपन इसके अंदर अदरक का रस निकालने के लिए हम इसके अंदर पूरी तरह से अदरक को पीस कर लेते हैं। जैसे अदरक का रस निकालने के लिए से हम करते रहेंगे। इस छलनी के अंदर हम जैसे जैसे दबाते जाएंगे अदरक का रस निकलता जाएगा। इसके अंदर हल्का सा पानी इसके अंदर डालते हैं, आधा चम्मच, जिससे क्या है कि अदरक का रस पूरी तरह से निकल जाएगा। और इसको हम धीमी आंच पे जब गर्म करेंगे तो पानी इसका वापस होता है वो जल जाएगा और अदरक का रस रह जाएगा। ये अदरक का रस निकला हुआ है। और इसको हम गैस पे गर्म करते हैं। हल्का सा इसको गैस पे गर्म करेंगे, जिससे ये पानी है वो उड़ जाएगा। अब इसके अंदर अब हम इसके अंदर आधा चम्मच रस के साथ में शहद मिलाते हैं। ये हमेशा ध्यान रखें, शहद को कभी गर्म नहीं करना है, रस को केवल गर्म करें। उसके साथ में शहद को मिला के अच्छी तरह से शहद को मिला लें। ये काढ़ा तैयार है लेने के लिए। अब इसको आप ले सकते हैं। इसको लेके आप अपनी खांसी व कफ को तैयार कर सकते हैं। और दोस्तों, कैसा लगा ये हमारा वीडियो ज़रूर लाइक करें। अगर आपको अच्छा लगा तो आप सब्सक्राइब करें, ताकि हम और भी इसके अंदर जो भी नया वीडियो इस पर लगाएं वो आप तुरंत देख सकें। धन्यवाद।